الدنيا إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط المستقيم غير المغضوب عليهم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين. استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم ذو الجلال والاكرام واساله ان يتوب الي توبه عبد ذليل خاضع فقير بائس مسكين مستكين مستجير لا يملك لنفسه نفعا ولا ضرا ولا موتا ولا حياه ولا نشورا أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد والفرقان الحميد وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى صلوات بعض السامعين اور بزرگان محترم، جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ اس خمسہ مجالس، یہ جو پانچ مجلسیں مجھے آپ کے سامنے گوش گزار کرنی ہیں، اس کا عنوان ہے عظمت فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا. میں اپنی بھرپور کوشش کروں گا، باقی آپ کا حسن سماعت ہے ماشاءاللہ، مجھ سے پہلے بھی مجھ سے بہتر لوگوں نے پڑھا ہے اور میرے بعد بھی مجھ سے بہتر لوگ پڑھیں گے، لیکن یہ وہ بارگاہ ہے جس کے اندر چھوٹا بڑا کوئی نہیں، بلکہ جس کو یہ موقع مل جائے یہ بہت بڑی سعادت ہے کہ وہ ذکر محمد و آل محمد کر سکے. جو بات آپ کے سامنے آئی وہ آیا، یہ آیت بھی آپ حضرات کو زبانی تقریباً سب کو یاد ہوگی، یہ ٹکڑا کہ کہہ دیجئے رسول اللہ سے کہا جا رہا ہے لا سلوکم، کہ میں تم سے کوئی سوال نہیں کرتا، تم سے اجر کے لیے، مزدوری کے لیے، کمپنسیشن کے لیے، کہ جو میں نے رسالت کا کام انجام دیا، تمہیں گمراہی کے راستے سے نکال کے ہدایت کے راستے پر ڈالا، تو اس کی میں تم سے کوئی مزدوری نہیں مانگ رہا ہوں، نہ مزدوری چاہتا ہوں، سوائے اس کے کہ تم میرے قربا سے مودت اختیار کرو. اب آپ کی ذہن عالی میں رہے، انشاءاللہ ہمارے تو جو ینگسٹرز ہیں اور بچے، اصل میں تو ہمیں انہی کی ٹریننگ اور تربیت مقصود ہوتی ہے، تاکہ ان کے پاس وہ کانسیپٹ رہے، وہ آئیڈیا رہے، تاکہ وہ ایک صلوات بھیج دے محمد و آل محمد. ٹھیک ہے، اللهم صل على محمد و آل محمد. تو یہ عرض کرنا ہے کہ ان کے دباؤ میں تصور رہنا چاہیے. یہ آیت بزرگوں کو معلوم ہی، بچوں ہی کے لیے کہتا چلوں کہ اس آیت کو آیت مودت کہا جاتا ہے. اب وہ معنی بات ہے کہ مودت کے سلسلے میں علماء کی تحقیق، ان کا بیان اور معصومین کے فرمان، کہ مودت کوئی ایسی چیز ہے جو محبت کے بھی آگے ہوتی ہے. وہ جیسے کہا ہی جاتا ہے کہ محبت کرنا تو آسان کام ہوتا ہے،
भाई हर अच्छी चीज़ से इंसान को अच्छाई से एक मोहब्बत होती है, मगर मवद्दत का तकाजा ये होता है, मवद्दत की डिमांड ये होती है कि उस पर अमल भी किया जाए। ये बहुत ज़रूरी चीज़ है, यानी मोहब्बत पर बात को छोड़ना दिया जाए। सरकार सैयदुल उलमा अक्सर फरमाया करते थे इस मसले पर कि कोई आदमी, जैसे रसूलुल्लाह ने फरमाया कि मेरे अहले बैत सफीनरे नजात हैं, तो बस अब उनका वो फरमाते थे कि अगर कोई आदमी दरिया के किनारे खड़ा हुआ हो और एक कश्ती बहती हुई चली जा रही हो और कश्ती की तारीफ कर रहा है, क्या कहना, इतनी खूबसूरत है ये बोट, ऐसी है और ऐसी है और ये तो तूफ़ान का मुकाबला कर सकती है और बहुत तेज़ चल रही है, मगर उस पर सवार ना हो तो कश्ती तो कहीं पहुंच जाएगी जो उसकी मंजिल है, ये आदमी यहीं साहिल पर खड़ा रहेगा। ये नहीं कि इनकार कर रहा है कि ये अच्छी नहीं है, आप पूरी उम्मते मुस्लिमा से पूछिए, तमाम मुसलमानों से पूछिए, हाँ हम अहले बैत से मोहब्बत करते हैं। देखिए दो बातों में फ़र्क है, हम किसी को मानते हैं ये और बात है, और हम किसी की मानते हैं ये और बात है। हम अहले बैत से मोहब्बत करते हैं, हम अहले बैत की बात मानते भी हैं या नहीं, ये हम है। जब तक कोई आदमी, पैगंबर ने ये नहीं कहा कश्ती की तारीफ करे, कश्ती से मोहब्बत करे खाली, बल्कि इरशाद फरमाया कि जो उस पर सवार हुआ तो वो नजात पा गया। यानी इसका मतलब है कि जब कश्ती के ऊपर कोई इंसान जो सफीने नजात है सवार हुआ, यानी उसने अहले बैत से तमस्सुक किया, उनसे अपने रिश्ते को जोड़ा, मजबूती से थाम लिया, तो फिर जहाँ जहाँ कश्ती जाएगी वहाँ वहाँ वो आदमी भी जाएगा जो उस कश्ती के ऊपर सवार है। और इसमें ज़्यादा समझाने की भी ज़रूरत नहीं, आपके इल्म में है कि जब पैगंबर मेराज पर तशरीफ ले गए और आपने अर्श पर जनाब मूसा तो जिस वक्त तशरीफ ले गए थे वादी मुकद्दस में, तो अल्लाह ताला ने यही कहा था कि अपनी जूतियाँ उतार दो, तो अल्लाह के रसूल हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसी एहतियात में अपनी जूतियाँ उतार दी, तो क्या हुक्म हुआ, पहन के चले आओ, तुम जूतियाँ पहन के आओ। इसका मतलब है कि अगर जूतियाँ जो हैं, कफ्श जो है, वो भी रसूल से मुंसलिक हो जाए, मुतमस्सिक हो जाए, तो अर्श आला तक जाती है। इसकी ज़रूरत यह है कि उसके साथ रिश्ता जुड़े। तो बात सिर्फ खाली मोहब्बत की नहीं, आयत यह कह रही है कि जो मवद्दत इख्तियार करे, यानी इनसे मोहब्बत भी करे और इनके बताए हुए रास्ते पर चलने की कोशिश भी करे, अमल भी करे, यह है अजर रिसालत। अच्छा, आप क्यों मांगा, नफ्से ज़हन में महफूज रहे, बच्चों ही के लिए कहता चलूँ। देखिए एक बात बड़ी बुनियादी है कि जब इसकी तारीफ की गई, बताया गया कि भई कुर्बा कौन है, तो कहा गया कि फातिमा, उनके शौहर और उनके बेटे। तमाम अहले सुन्नत की किताबों में भी, शिया किताबों में भी कुर्बा की जो तारीफ की गई है, जो डिफ़ाइन किया गया है, वो यही डिफ़ाइन किया गया कि है। मगर मैं आपसे कहता हूँ कि एक तरीका आप और है इसका तलाश करने का, और आसानी से बच्चे ढूंढ सकते हैं। अरबी कायदा होता है मैस्कुलिन और फेमिनिन जेंडर का, कि यानी मर्द के लिए एक बात कही जाती है, औरत के लिए दूसरी बात कही जाती है। हमारे यहाँ भी है लड़का लड़की, तो वो लड़का के मर्द है, लड़की औरत है, अच्छा अच्छी, ये सब हम लोग बोलते रहते हैं। वैसे ही एक दो लफ्ज बहुत कॉमन है जो आसानी से हमारे बच्चे समझ सकते हैं। देखिए कोई जो सबसे बड़ा होता है उसको अकबर कहते हैं, इसीलिए हम जो बड़े बेटे थे या बड़े शहीद थे करबला के, वो अली ए अकबर कहलाते हैं, और जो सबसे छोटा था वो अली ए असगर कहलाता है। यानी मर्द अगर बड़ा हो तो उसका अरबी कायदा है, उसे अकबर कहेंगे, सबसे छोटा हो तो उसे असगर कहेंगे। अब अगर यही औरत हो तो सबसे बड़ी औरत होगी तो कुबरा कहलाएगी। आपके साथ नाम आता रहता फातिमा कुबरा और इस तरह फातिमा सुगरा,
और जो सबसे छोटी होगी वो सोगरा कहलाएगी। यही कायदा अरबी ज़बान में, अगर कोई मर्द सबसे ज़्यादा करीब हो इंसान के तो उसे अकरब कहेंगे, सबसे ज़्यादा करीब। अरे अरबी कायदे में तो ऐन वाला अकरब तो बड़ा ख़तरनाक होता है, वो तो बिच्छू है, मगर सबसे ज़्यादा करीब आपसे जो है वो आपका अकरब है, अलिफ काफ रे बे। और जो औरत सबसे ज़्यादा करीब है वो कुर्बा है, जैसे अकबर कुबरा असगर सुगरा, वैसे ही अकरब कुर्बा। अब आयत में लफ्ज़ कुर्बा इस्तेमाल किया है, कुल ला असलकुम अलैहि अजरन इल्लल मवद्दत फिल कुर्बा, रसूल कह रहे हैं, रसूल से कहलवाया जा रहा है, तुमसे कोई नहीं चाहता, कोई और चीज़ नहीं चाहता बल्कि ये कि मवद्दत इख्तियार करें कुर्बा से। तो जैसे ही कहा कि कुर्बा से मवद्दत इख्तियार करें, तो इसका मतलब है कि इसकी बुनियाद में किसी सबसे करीब औरत का को होना चाहिए, जो रसूलुल्लाह से करीब तरीन औरत है वो इसकी बुनियाद है। और वो करीब तरीन औरत आप जब तलाश करेंगे, वो चाहे दोस्तों को चाहे जो मुखालिफीन है सब, रसूलुल्लाह सबसे ज़्यादा किसको चाहते थे? फ़ातिमा ज़हरा को चाहते थे। रसूलुल्लाह सबसे ज़्यादा किससे मोहब्बत करते थे? जनाब फ़ातिमा ज़हरा से। यानी इसका मतलब है कुर्बा को जब आप तलाश करेंगे तो उसकी जितने कुर्बा वो मरकज़ होगा, वो सेंटर होगा, उसी से सारे रिश्ते फूटेंगे जितने कुर्बा से रिश्ते बनेंगे। यानी अब आप हदीस किस्सा जब पढ़ते हैं तो उसके तारुफ में देखिए, फातिमा तो व अबूहा व बालोहा व बनूहा, फातिमा उनके बाप, फातिमा के शौहर, फातिमा के बेटे। इसका मतलब है जिसको भी इस आयत में रखना हो, आना होगा, उसका फातिमा जहरा से कोई ना कोई ऐसा रिश्ता होगा, तभी वो आयत में आ सकता है। एहतराम जितना चाहे कर ले, मैं एहतराम की बात नहीं कर रहा, लेकिन रिश्ते की बुनियाद के ऊपर जनाब मासूम आलम के साथ आयत के अंदर, और इसमें कोई इख्तलाफ नहीं है, कुल्ला असलकुम अलैहि अजरन इल्लल मवद्दता फिल कुर्बा में के पैगम, इसके अंदर ज़ात जो है मासूम आलम की, और मासूम आलम से ही सारे रिश्ते कनेक्ट हो रहे हैं। एक सलावात भेजे मोहम्मद व आले मोहम्मद पर। अब आप मुलाहिज़ा फरमाइए कि जो मौजू है कि अज़मत फ़ातिमा ज़हरा, अब हमारे बच्चे बैठे हैं, बाज़ोकात बहुत से अरबी के लफ्ज़ होते हैं मालूम ही नहीं होते, अंदाज़ा ही अंदाज़ा होता है। अज़मत, अब मैं उसको तर्जुमा करूं कि अंग्रेज़ी में कहूं तो ग्रेटनेस कहेंगे, उसकी बुलंदी या ग्रेटनेस कहलाएगी। अच्छा, मेरे ख्याल पता नहीं यहाँ गुजराती में उसे क्या कहते हैं, हिंदी में इसको महिमा कहा जाता है, की महिमा जो है अजमत, उसकी अजमत जो है यानी उसकी क्वालिटीज, उसकी विजडम, उसकी बुनियाद के ऊपर के क्या है इसका अंदाज़ा करना होता है, कोई एक वो नहीं है। अब देखिए माशाल्लाह बाफहम अफराद तशरीफ़ फरमा है, ज़रा देखिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु, अब सब जगह है, मैं कोई इख्तलाफी बात आपके सामने नहीं ला रहा हूँ, बात सब जगह आ रही है, क्या है सब जगह ये मिलता है, जब जनाब फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा रसूल के पास आती थी, मन दखल जब दाखिल होती थी तो पैगंबर क्या करते थे? खड़े हो जाते थे। तो पैगंबर कौन थे, रसूलुल्लाह कौन थे? उनके बाप थे। कोई दुनिया का बाप ऐसा है कि जो बेटी से मोहब्बत करता है तो मोहब्बत की बुनियाद पर उसकी बेटी आए तो वो खड़ा हो जाए? नहीं मिलता। ठीक है, एक बात तो ये समझ लीजिए। फिर सुन्नत यानी पैगंबर ने जो अमल किया उस अमल को करना, ये सुन्नत करार पाया तमाम मुसलमानों में, बल्कि बाद लोग तो सुन्नत के इस कदर पाबंद होते हैं कि रसूलुल्लाह इस तरह बैठते थे, और वो एक साहब ये कहते थे कि रसूलुल्लाह, इमाम अहमद इब्ने हम्बल बहुत बड़ी शख्सियत हैं जिनकी बुनियाद पर हम्बली फ़िक्ह है, तो इमाम अहमद इब्ने हम्बल जो थे उनके लिए मैंने खुद पढ़ा है कि कभी उन्होंने
तरबूज या खरबूजा जो भी मैंने तो अंग्रेजी में देखा है, वाटर लेमन नहीं खाया, क्योंकि उनको सीरत रसूल में नहीं मिला कि हुजूर ने खाया हो। हालांकि आज तो बड़ी मुसीबत हो जाती, आपका पिज़्ज़ा वीज़ा सब बंद हो जाता, कि अगर इमाम अहमद इब्ने हम्बल वाली लकीर के ऊपर आप चलें तो पैगंबर ने सब कुछ खाया नहीं है। तो ये सुन्नत की इतनी पाबंदी होती थी। तो कोई बाप असहाब में से, अहले बैत में से अपनी बेटी के एहतराम के लिए खड़ा हुआ? मतलब ये तो मिलता है कि हज़रत अली जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा को बहुत चाहते थे, मगर कहीं आपने सुना है कि जब जनाब ज़ैनब आती थी तो हज़रत अली खड़े हो जाते थे? नहीं, उम्मुल मोमिनीन के आने पर उनके बाप कभी खड़े हुए कि रसूलुल्लाह की सुन्नत है कि बेटी आए तो उसके एहतराम में खड़े हो जाओ? नहीं खड़े हुए। तो फिर ये कैसा है कि अगर रसूल तालीम दे रहे हैं कि बेटी के आने के बाद इंसान को खड़ा हो जाना चाहिए, तो ये खड़े क्यों नहीं हुए? इन्हें खड़ा होना चाहिए था। अब देखिए, इसीलिए मैं कहता हूँ कि जो लोग कहते हैं हमें मारिफत है और हम जानते हैं, वो नहीं जानते। सीधी सी बात यह है कि रसूलुल्लाह बेटी की ताज़ीम के लिए नहीं खड़े होते थे, उस पर्सनालिटी या उस शख्सियत के लिए खड़े होते थे जो जनाबे फातिमा जहरा की थी। ये जहन में रहे, बेटी के लिए नहीं खड़े हो रहे। वो तो बेटी एक इजाफी बात है कि बेटी भी है, वो उसकी शख्सियत जो है, उसकी पर्सनालिटी जो है, उसकी ताज़ीम के लिए पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े होते थे। ये बात तय हो गई। तो अब इसका मतलब है कि बेटी की ताज़ीम सुन्नत पैगंबर नहीं है, फातिमा जहरा की ताज़ीम सुन्नत पैगंबर है। कि जब फातिमा की ताज़ीम करे तो इसका मतलब है कि उसने पैगंबर की सुन्नत पर अमल किया। अच्छा, देखने में बड़ी अजीब बात लगती है, मान लिया आप बैठे हुए हैं और कोई बुजुर्ग शख्सियत आई, कोई बहुत बड़ा आलम दीन, अब माशाल्लाह मौलाना नमाज पढ़ाने के लिए जिस वक्त आए थे तो सब लोग खड़े हो गए थे, तो ठीक है। अब उनसे बड़ी शख्सियत आती तो वो खड़े हो जाते, उनसे बड़ी, इसका मतलब है कि शख्सियत की बुनियाद के ऊपर अदब व एहतराम किया जाता है। तो अब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी बड़ी कोई शख्सियत मुमकिन है? नहीं, मुमकिन नहीं है। मगर पैगंबर खड़े होते हैं, वजह इंशाल्लाह किसी दिन आएगी आपके सामने, तो अभी आपसे हमने ये रखना चाहता हूँ। मगर मैं एक बात आपसे पूछता हूँ कि जैसे मान लीजिए कोई आदमी आए और मौलाना साहब खड़े हो गए, तो फिर मजमा खड़ा होगा कि नहीं? जो मौलाना का एहतराम करता है वो मजमा भी खड़ा होगा। अब आप ये बताइए, मैं एक वो मैदान महशर सजाता हूँ कि जिसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अंबिया, औलिया सब बैठे हैं, या चलिए जन्नत ही सही, सब तशरीफ़ फरमाएं, जितने नेकूकार सब लोग जमा हैं, जैसे मजलिस होती है वहाँ महफिल हो रही है, और जनाब फातिमा आई, तो रसूलुल्लाह क्या करेंगे? पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की थीरत क्या है? एक बार की नहीं है, जब आती थी तो खड़े हो जाते थे और अपनी जगह पर बिठलाते थे, और तब तक उस जगह पर नहीं बैठते थे जब तक फातिमा जहरा मौजूद होती थी, जनाब फातिमा बैठी रहती थी उस जगह। जनाब फातिमा के लिए पैगंबर खड़े हो गए, अब आप बताइए हजरत इब्राहिम बैठे रहेंगे, हजरत मूसा वैसे ही बैठे रहेंगे, रसूलुल्लाह खड़े हो गए वो बैठे हुए हैं, कोई नबी बैठा रह सकता है अगर अल्लाह के रसूल खड़े हो जाए ताज़ीम के लिए? अच्छा, अमीरुल मोमिनीन कुफ है जनाब फातिमा जहरा है, उनकी इक्वालिटी है जनाब फातिमा से, लेकिन पैगंबर के इत्तेबा में भाई जिसके जानशीन है जब वो खड़ा हो गया एहतराम में, तो क्या अमीरुल मोमिनीन बैठे रहेंगे? अब 11 इमाम तो उनकी औलादें ही हैं, उसमें क्या उनको तो यूं ही खड़ा होना चाहिए? यानी एक ऐसी खातून के अगर आ जाए तो कोई भी पाकीज़ा नफ्स और शरीफ़ नफ्स शख्सियत और साहिब मनसब बैठ नहीं सकता, सबको खड़ा होना पड़ेगा। तो उसकी क्या अज़मत है, उसकी क्या ग्रेटनेस है, उसकी क्या क्वालिटी है जिसकी बिना पर सब के सब उसकी ताज़ीम के लिए मजबूर किए जाएं
और वो खुद से मजबूर हो कि उसका अदब करें, उसका एहतराम करें। सलावात भेजे मोहम्मद व आले मोहम्मद पर। अच्छा, आप बुनियादी तौर पर देख लीजिए कि बहुत मशहूर है मुस्तदरक। मुस्तदरक में आम तौर पर जो तैयार की जाती वो हदीसें जो ऑथेंटिक किताबों में होना चाहिए थी स्टैंडर्ड के हिसाब से नहीं आई, तो फिर वो बाद में जमा की गई, इकट्ठा की गई। उसमें बहुत मशहूर है अल्लाह के रसूल हदी से कहा कह रहा है परवरदिगार आलम, जिसे हदीस कुदसी कहते हैं, या अहमद लौला का लमा खलकतुल अफलाक। ए अहमद, ए पैगंबर, अगर आप ना होते तो हम ये कायनात, ये यूनिवर्स नहीं बनाते। तो बहुत बड़ी बात है ना, जो कहा जाता है साहिब लौलाक कहलाते हैं, लौला का लमा खलकतुल अफलाक कहा जाता है। मगर ये बात यहाँ पर ख़त्म नहीं होती, उसके आगे कहा जा रहा है कि लौला अलीयुन, अगर अली ना होते तो लमा खलकतुक, तो तुम्हें खल्क ना करते। फिर इरशाद फरमाया लौला फातिमा, अगर फातिमा ना होती तो फिर क्या करते, लमा खलकतुकुमा, तो तुम दोनों को खल्क ना करता। यानी तुम्हें यूनिवर्स को बनाया, अगर तुम ना होते तो मैं कायनात बनाते ही नहीं। खत्म, जितनी कायनात है, जो कुछ है, जिस यूनिवर्स को आज तक देखा नहीं जा सका, ये तुम्हारी वजह से बनाया और तुम्हारे लिए क्या किया, तुमको इसलिए रखा, अगर अली ना होते तो तुम्हें खल्क ना करता, और अगर फातिमा ना होती तो तुम्हें भी खल्क ना करता और अली को भी खल्क ना करता। अब देखिए, हर चीज़ के समझने के लिए एक सिंबॉलिज्म चाहिए, जो एक अलामती या सांकेतिक गुफ्तगू होती है उसको समझना चाहिए। देखिए, पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम की जो शख्सियत है वो इसकी नहीं है कि आप हज़रत अब्दुल्लाह के बेटे हैं, जनाब आमिना के फर्जंद हैं, हज़रत अब्दुल मुत्तलिब की होते हैं, ये सिर्फ आपकी शख्सियत ही नहीं है। कुरान क्या कह रहा है, वमा मुहम्मदुन इल्ला रसूल, मोहम्मद कुछ नहीं है सिवाय इसके जो रसूल हैं। यानी बुनियादी सिफत पैगंबर की रिसालत है, और आपकी रिसालत, देखिए 1,00,000 मशहूर है कि 1,24,000 नबी आए, जिसमें से आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, लास्ट। और देखिए, आखिरी नबी होने के साथ साथ क्या कहा, आखिरी नबी हैं, और आखिरी नबी होने के साथ साथ ये कहा जा रहा है कि नबूवत आप पर ख़त्म हो गई, अब आपके बाद कोई नबी नहीं आएगा। मगर क्या हिदायत की जिम्मेदारी भी ख़त्म हो गई, मौजूद है। तो अगर हिदायत की, देखिए इसीलिए जो गदीर का की आयत है जो आप पढ़ते रहते हैं कि या अय्युहर रसूल बल्लिग मा उन्ज़िला इलैक मिन रब्बिक व इन लम तफ़अल फमा बल्लगत रिसालता, अगर आपने ये वाला हुक्म नहीं पहुँचाया, गदीर वाला हुक्म कि मन कुंतो मौला हो फ़ाज़ा अलीउन मौला, तो इसका मतलब है कि आपने कार रिसालत अंजाम ही नहीं दिया। क्योंकि अगर इमामत न हुई, कट गई, तो आपकी रिसालत आखिरी रिसालत है, ये रिसालत बचेगी ही नहीं, ये मिशन बचेगा ही नहीं, ये निज़ाम कायम ही नहीं रहेगा। भाई लोग नमाज नहीं पढ़ रहे हैं, कभी पढ़ने लगेंगे, जो आज नहीं पढ़ते वो पढ़ने लगते हैं, रोज़ा नहीं रखते थे बाद में रखने लगे, या कुछ लोग तो कर ही रहे हैं, सब ना कर रहे हो तो भी कुछ लोग कर रहे हैं, लेकिन अगर ये निज़ाम ही ना, पता ही नहीं हमको ये क्या है, है? जैसे आप तो माशाल्लाह ये मजमा जानता है कि अल्लाह के रसूल की हदीस की जब हम लोग तारीफ़ करते हैं, हुसैन मिन्नी, हुसैन मुझसे है, वाना मिन हुसैन, और मैं हुसैन से हूँ, तो कहा यही जाता है कि वो जो दीन पैगंबर लेके आए थे 60 हिजरी में, तो सब तकरीबन ख़त्म हो गया था, ज़ीरो पर पहुँच गया था। जब यजीद ऐसे को रसूलुल्लाह का जानशीन माना जा रहा था, वो बैत की जा रही थी, वो जुमे की खुतबे में उसका नाम आ रहा है, तो बचा क्या था, ऐसा आदमी जो शराब पीता हो, तंबूरा बजाता हो,
बंदरों के साथ रेस कर रहा हो और रसूलुल्लाह का जानशीन बना हुआ है, अगर दरमियान में शहादत इमाम अली मकाम ना आ जाए, करबला वाक़े न हो जाती, तो दीन तो वहीं पर ख़त्म हो गया था। सन 60 हिजरी तक आते आते कुछ बचता थोड़ी। वाना तो रसूलुल्लाह ने फरमाया कि मेरा वजूद रिसालत से है और रिसालत को बचाने वाला ये है हुसैन जो है रिसाल। आपने अभी भी नमाज में गवाही दी है अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुह, रोज गवाही होती है, 5 वक्त हर दूसरे का तशहुद में पढ़ी जाती है, अजान में गवाही होती है। आपकी गवाही ज़बान से है कि मोहम्मद मुस्तफ़ा अल्लाह के रसूल हैं। इमाम हुसैन की गवाही ज़बान से नहीं है, अपने खून से है। अगर हक ना होता तो कभी ऐसा मुमकिन नहीं था। तो वाना अमीर हुसैन का मतलब मैं हुसैन से हूँ, वैसे ही अगर अली ना हो या अली की इमामत ना हो तो रसालत जो आखिरी रसालत थी, जो उसका मकसद था, वही नहीं पूरा हो पाता, ख़त्म हो जाता, वो बाकी नहीं रहता। तो इसलिए कुदरत खुद ऐलान कर रही, एक तो बात है तुमको क्यों बनाया, लौलाद लमा खलक़तुल अफलाक, तुम्हें इसलिए बनाया, अफलाक को इसलिए बनाया तुम्हारी वजह से, तुम अगर ना होते तो फिर जब हमारा महबूब ही नहीं है तो बनाने का क्या फ़ायदा, किसके लिए बनाएं, किस चीज़ के लिए बनाएं। मान लें थोड़ी देर को ये बच्चे बैठे, मैं कहता हूँ कि बच्चे ही नहीं रह गए तो स्कूल किसके लिए, स्कूल तो तब बनाया जाए जब बच्चे मौजूद हों जहाँ पर वो पढ़ेंगे। वैसे ही कायनात का कोई मकसद ही नहीं है, पेड़ हैं तो किसके लिए हैं, फूल हैं तो किसके लिए हैं, जो अल्लाह की महबूब तरीन हस्ती है, अल्लाह के रसूल ना होते तो वो कायनात को ना बनाता, और वो कायनात की महबूब तरीन हस्ती होती और उसका मिशन ख़त्म हो जाता। वमा मुहम्मदुन इल्ला रसूल, आप कुछ नहीं है सिवाय इसके कि अल्लाह के रसूल हैं। तो अगर ये मिशन ख़त्म हो जाए तो फिर रसूल के बनाने का क्या मकसद रह जाएगा, किसी शख्सियत को तो बनाना नहीं था, मोहम्मद रसूलुल्लाह को बनाना था। और वो बच रही थी अली इब्ने अबी तालिब की उस इमामत की बुनियाद के ऊपर, तो कहा अगर ये ना होते तो तुम्हें ना बनाता। हुजूर आपको मालूम है कि जनाब ईसा अलैहिस्सलाम ने कब अपनी नबूवत का ऐलान किया था, जब गहवारे में थे, बच्चे थे, तब कहा था इन्नी अब्दुल्लाह आतानी अल किताब व जालनी नबिया, बेशक मैं अल्लाह का बंदा हूँ, उसने मुझे किताब दी है, उसने मुझे नबी बनाया है। और रसूलुल्लाह का ऐलान कब है, 40 साल की उम्र में। तो इसका मतलब क्यों नहीं कहा, जब ऐलान तभी किया जब वो कुव्वत बाजू इमामत की शक्ल में मौजूद हो गया जिसके सहारे पर कुदरत कह रही कि अब कहो है? जब वो दावत ज़ुलशीरा में कहे कि कौन है जो मेरी नुसरत कहे करेगा, तो कोई खड़ा हो के कहे तो कि अना या रसूलल्लाह, मैं अल्लाह के रसूल, मैं आपकी नुसरत करूँगा, मैं आपके साथ हूँ, मैं आपकी तस्दीक कर रहा हूँ। तो अगर वो ना होता तो तुम्हें भी नहीं बनाते, पे मकसद ही नहीं रहता, कैसे तुम्हारी रिसालत बचेगी। और अब ये कहा जा रहा है कि ये नबूवत और रिसालत अब ये कैसे बचेगी, यह आप गौर कीजिएगा, इस बात इसी बात पर गुफ्तगू कर ली जाए अज़मत जनाब फ़ातिमा ज़हरा के उन्वान से आज की तारीख में। तो जनाब फ़ातिमा ज़हरा, देखिए मेरे तमाम छोटे खुर्द हैं उन्हीं से मैं बात कर रहा हूँ। मैं कह रहा हूँ कि हज़रत अली को रसूलुल्लाह ने गदीर में अपने बराबर में बिठलाया, खुतबा दिया, उसकी तफसीलात आपको मालूम है, उसमें नहीं जा रहा हूँ। उसके बाद इरशाद फरमाया मन कुंतु मौलाहु फहाज़ा अलीउन मौला, मैं जिसका मौला हूँ ये अली भी उसका मौला है। अब इधर बड़ी बड़ी कलाबाजियाँ हैं कि मौला के मानी तो दोस्त के होते हैं और मौला के मानी तो ग़ुलाम के हैं, वो सारी शेख बिसरे भी शायद न याद हों, जनाब नसीम अमरोहवी का पूरा मरसिया है जिसमें कि अबस है मानिए मौला में हुज्जत व तकरार, ज़बान अहल अरब में है इसके माना चार, ग़ुलाम और पड़ोसी, बरादर और सरदार, बिठा के देख लो चारों को इस जगह एक बार, किसी को रब्त नबी से नहीं वली के सिवा, मिलेगी फूल से किसकी महक कली के सिवा, कहें जो भाई के माना हंसेगा हुस्न कबूल, अरे भाई तो थे ही कि बिन कहे थे रसूलुल्लाह, कि बिन कहे थे यदुल्लाह इब्ने अम्मे रसूल,
उसमें कहने की बात थी कि हजरत अली मेरे भाई हैं, जिसके लिए गदीर की पूरी महफिल सजा दी जाए। अच्छा, तो अब तो भाई का तो के मानी तो हो ही नहीं सकते अरबी जबान के एतबार से। और फिर इरशाद फरमाया नसीम साहब ने कि जो ले मुराद पड़ोसी तो बयतें थी फजूल, कि भाई रसूलुल्लाह नेबर थे तो पड़ोसी के लिए क्या बयत। गुलाम समझे नबी को तो हो जलूम व जहूल, और नबी को अपना गुलाम समझने लगे कि भाई ये गुलाम के मानी में भी मौला है तो कौन है जो कहे कि रसूलुल्लाह मेरे गुलाम है, माजल्ला माजल्ला, तो ये भी नहीं। यहाँ ये तीनों बरबते कमाल मोहमल हैं, सिवाय चौथे के बाकी तमाम मोहमल हैं। यहाँ ये तीनों बरबते कमाल मोहमल हैं, सिवाय चौथे के बाकी तमाम मोहमल हैं। सलावत भेजे मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। तो अर्ज ये करना है कि जब आप तो देखेंगे तो अमीरुल मोमिनीन तशरीफ फरमा थे, लोग समझ भी नहीं पा रहे थे गदीर में कि होगा क्या, किसी को क्या पता था। तो सब लोग बैठे हुए थे और सबसे पहले रसूलुल्लाह ने सब कहने के बाद अमीरुल मोमिनीन को बुलंद किया अपने हाथों से। अब ये उसकी भी शान है पैगंबर की कि जो आदमी अपने हाथों पर खैबर उठा लेता हो, उस फातह खैबर को रसूल ने अपने हाथों से बुलंद कर दिया इतनी ऊँचाई पर ला के देखने लगे कि मन कुन तो मौला हो फहाजा अली उन मौला। लेकिन ये बताइए ये अच्छा लगेगा या सही होगा कि हजरत अली बैठे थे खुद खड़े हो गए, जिसके रसूलुल्लाह मौला है उसका मैं मौला हूँ ऐलान कर रहे हैं। लोग अजीब हंसते कि भाई ऐलान करना तो पैगंबर ऐलान करते, नबी ऐलान करता है कि ये मेरा वसी है, ये मेरा जानशीन है, जैसा कि दावत ज़ुल-अशीरा में कहा था, तो इसकी कोई वजह समझ में नहीं आती। तो अमीरुल मोमिनीन ने तो बिल्कुल खामोशी थे, कुछ कहा नहीं। रसूलुल्लाह ने कहा, इसका मतलब है कि इमामत का ऐलान नबूवत का काम है, इमामत का खुद काम नहीं कि वो चीखता फिरे मैं रसूल का खलीफा हूँ, मैं रसूल का जानशीन हूँ, मैं रसूल का वजीर हूँ, नहीं, वो खुद ऐलान करे। उसका काम हिदायत है मगर चीखना नहीं है। और पैगंबर ने कहा भी है या अली अंत मंजिलत काबा, अली तेरी मंजिलत काबे जैसी है। ये बताइए काबा चिल्लाता है कि मेरी मंजिलत क्या है, काबा चीख रहा होता है, हम उसका की तरफ रुख करते हैं, नमाज पढ़ते हैं। और काबे की शान अमीरुल मोमिनीन से इसलिए रसूलुल्लाह ने मिला दी कि काबा किसी के यहाँ नहीं जाता, सब काबे के पास आते हैं, तुम्हें कहीं जाने की ज़रूरत नहीं, जिसको 100 बार गरज हो अपना ईमान बचाने की वो तुम्हारे पास आएगा। ये है या अली अंत मंजिलतिल काबा, काबे का तवाफ होता है, काबा किसी का तवाफ नहीं करता। सारी दुनिया का हर मौके पर अली के पास आना, अली का किसी के पास न जाना आपके इमाम बरहक होने की दलील बनी। कहे कुछ लोग चीख रहे हैं, बहुत बुजुर्ग शख्सियत है तारीखी तौर पर, वो उन्होंने कहा है 70 मरतबा कहा है लौला अली, अगर अली ना होते तो मैं हलाक हो जाता, लौला अली, अगर अली ना होते तो मैं लाहलक, मैं हलाक हो जाता। तो यानी हलाक हो जाते हैं। अमीरुल मोमिनीन ने को नहीं ज़रूरत पड़ी कि किसी से पूछे ज़रा बता दो, बल्कि खुद मेंबर से हमेशा ऐलान किया सलोनी सलोनी कबला तफ़क़दूनी, पूछो पूछो इससे कबल के तुम मुझे खो दो, तुम्हारे सामने से हट जाऊँ, पूछ लो जो पूछना हो। तो अर्ज़ करना है कि गुफ्तगु जनाब फ़ातिमा की हो रही, तो अगर पैगम्बर के ने ऐलान फरमाया तो ये उनका मनसब था, उन्हें करना चाहिए था। अमीरुल मोमिनीन ने नहीं कहा। बाद पैगंबर, पैगंबर की वफात के बाद, दुनिया से रुखसत हो जाने के बाद, अब अली मान लीजिए मदीने में सबसे चीख रहे हो, मैं इमाम हूँ, मैं इमाम बरहक हूँ, मैं जानशीन रसूल हूँ, अच्छा लगेगा? मगर ये बात सब तक जानी चाहिए ना। इस बात रसूलुल्लाह ने बेवजह ना अल्लाह ने क़ुरबा की मवद्दत को बिला वजह फ़र्ज किया कि सब पर फ़र्ज है, न रसूलुल्लाह ने, रसूलुल्लाह ने क्या कहा, फ़ातिमा तो बज़तुम मिन्नी, फ़ातिमा मेरा टुकड़ा है, मेरा जुज है। अच्छा आप सच बताइए, माशाल्लाह तशरीफ़ फरमा है, कि अगर कोई आदमी कहे कि बेटी की हैसियत से कह रहे थे तो हर बेटी अपने बाप का टुकड़ा है, इसमें कौन सा कमाल ऐसा है कि फातिमा मेरा टुकड़ा है जिसके लिए रसूलुल्लाह सबसे कहें और बताएं? नहीं,
یعنی پیغمبر جب تعارف کراتے ہیں مقصد سے, امام حسن اور امام حسین کا تعارف کروایا, ابن آیا حاضان امامان قامن و قادہ, یہ میرے دونوں بیٹے امام ہیں چاہے کھڑے ہوں یا بیٹھے ہوں. میں جب چھوٹا تھا یہ سب میرے بچے بیٹھے ہوئے, میری سمجھ میں نہیں آتا تھا کھڑے ہوں یا بیٹھے ہوں, لیٹے ہوں تو امام کے معنی لیڈر ہے, رہنما ہے, رہبر ہے. تو دونوں بیٹے, کھڑا ہونا عربی زبان میں قیام کرنے کے معنی جنگ کرنے کے ہیں, اور بیٹھ جانا سلو کرنے کے معنی میں ہے. یعنی بتایا یہی تھا پیغمبر نے کہ اگر جنگ کرے اس وقت بھی امام ہے, اگر سلو کر لیں تو اس وقت بھی امام ہے. نہ ان کی جنگ پر کوئی اعتراض کرنے کا تمہیں حق ہے, نہ ان کی سلو پر تمہیں کوئی اعتراض کرنے کا حق ہے, کیونکہ امام پر اعتراض کیا نہیں جاتا, اس کے پیچھے پیچھے چلا جاتا ہے, اتباع کیا جاتا ہے. یہ ذہن میں رہے. بس تو اب یہ کہنا ہے کہ یہ کام کون کرے. میں آپ سے پوچھتا ہوں, عظمت فاطمہ زہرا کو اس رخ سے پہچانیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جانے کے بعد, دنیا سے رخصت ہونے کے بعد, امیر المومنین کا امام کا یہ کہنا میں امام ہوں, یہ تو پھر امامت کی شان نہیں ہے. کوئی بھی آدمی اچھا نہیں لگتا. مولانا صاحب کو ہم کہیں کہ صاحب یہ ہماری مسجد میں امام ہیں اور یہ مولانا صاحب ہیں اور یہ بڑے قابل آدمی ہیں, تعارف کرائیں, وہ داخل ہوتی میں مولانا ہوں, میں مولانا ہوں, میں نے قم میں پڑھا ہے, میں نے 10 سال پڑھا ہے, اچھا لگے گا؟ جو اتھارٹی ہے وہ بتائے. تو جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کی ذمہ داری تھی کہ وہ امامت علی ابن ابی طالب کو اسٹیبلش کریں. یہ سب سے بڑا ان کا کام تھا کہ وہ بھی 3 مہینے یا 6 مہینے میں انہوں نے اسٹیبلش کیا کہ اسٹیبلش کریں. دیکھیں اب رسول اللہ کی حدیث آپ اپنے سامنے رکھیے تو بات بالکل واضح ہو جائے. پیغمبر نے, تمام سنی شیعہ ماخذ اس بات پر یقین رکھتے ہیں, اس حدیث میں کسی کو شبہ نہیں ہے, جو اپنے امام زمانہ کی معرفت کے بغیر مر جائے وہ جاہلیت کی موت مرتا ہے. یہ تو نہیں کہ شیعوں نے لکھ ڈالی ہے, سب جگہ ہے. جو اپنے امام زمانہ کی معرفت کے بغیر مر جائے وہ جاہلیت, اگنورنس کی موت مرتا ہے. یعنی اسے معلوم ہی نہیں اب کیا ہے, ابھی تو پھر اب چھٹی ملی, ابھی تو امام نہیں معلوم ہے تو پھر نبی بھی نہیں معلوم ہے, پھر نبی نہیں معلوم تو خدا بھی نہیں معلوم ہے. تو جاہلیت کی موت تو بہت ہی خطرناک موت ہوئی, جاہلیت کی موت مرتا ہے. اب میں آج سے یہ پوچھتا ہوں کہ جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کا جتنا 3 مہینے یا 6 مہینے کا وفات تک اپنا ایٹیٹیوڈ ہے, اپنا ورک ہے, اپنے اسٹیپس ہیں, وہ آپ کو کیا سبق, کیا خبر دے رہے ہیں؟ وہ کس کو امام مان رہی تھیں؟ اس آدمی کو امام مان رہی ہیں جس نے فدق پر قبضہ کر لیا ہے, اس آدمی کو امام مان رہی ہیں جس سے جا کے کہہ رہی ہیں دیکھیں وہ حدیث پیغمبر بتا رہے. حالانکہ دیکھیں فدق پر شاید کسی دن بات آپ سے ہو, ایک باغ ہے, بچوں کے لیے میں تھوڑی سی تفصیل بھی دوں گا کہ بھائی کیا تھا کیا ہوا, لیکن جو سو کالڈ گورنمنٹ ہے وہ کیا کہہ رہی ہے؟ وہ یہ آواز دے رہی ہے کہ نبی جو ہوتے ہیں ان کی کوئی میراث نہیں ہوتی. حدیث وہ ہے اکیلی میں نے سنی ہے, کسی اور نے نہیں سنی, اتنے لوگ ہیں. رسول جناب فاطمہ نے یہی سٹینڈ لیا ہے کہ بھائی میراث کا معاملہ مجھ سے تھا, میں ان کی بیٹی تھی تو بتانا تھا تو مجھ کو بتاتے. کہ ہم انبیاء مرتے ہیں تو کسی کو وارث نہیں بناتے, نہ ہم میراث چھوڑتے ہیں. جناب اچھا کیا ہے یہ, وہ گروہ کہہ رہا ہے, غور کیجئے گا, جو کہتا ہے حسبنا کتاب اللہ, ہمیں اللہ کی کتاب کافی ہے, اور جناب فاطمہ کے حق کو رد کرنے کے لیے حدیث لائی جا رہی ہے, قرآن کی آیت نہیں. جناب فاطمہ نے قرآن کی آیات پڑھنی کہ دیکھیے جناب زکریہ نے دعا کی ہے, رب لا تذرنی فردا وانت خیر الوارثین, پالنے والے مجھے بغیر وارث کے نہ چھوڑنا. تو اگر زکریہ کے وارث یحییٰ ہوئے اور اگر آل عمران میں وراثت وہاں گئی اور تمام انبیاء کی وراثت, اچھا ہم انبیاء کسی کو وارث بناتے نہیں, واہ واہ صاحب, اور بنتے ہیں,
यानी जनाब अब्दुल्ला की मीरास रसूलुल्लाह को मिले और रसूलुल्लाह की जो मीरास या इनहेरिटेंस है वो आगे नहीं जाए। जनाब फातिमा ने कुरान से इस्तदलाल किया इसके अंदर। लेकिन हम कहते हैं कि इस सब में, अच्छा गौर फरमाइएगा, एक बहुत बड़ी शख्सियत बॉम्बे में गुजरी है, जाकिर हुसैन फारूकी साहब थे, अल्लाह ताला ने हिदायत अता फरमाई उनको, बहुत उनकी किताब तारीख इस्लाम थोड़ा सख्त लोग लिखते हैं, और फतेह मुबीन और शहीद इंसानियत और बहुत सी किताबें हैं उनकी जो उन्होंने शहीद राह खुदा लिखी। तो उसमें एक जुमला मुझे बहुत अच्छा लगता है, फदक के सिलसिले में इरशाद फरमाया, फदक के लिए लोग कहते हैं कि बहुत बड़ा बाग था इसकी, यहाँ तक था और इतने पेड़ थे और इतना था और वो था। तो उसका सवाल किया जनाब फातिमा ने, तो पूछ कहने लगे, उन्होंने लिखा है फदक कितना बड़ा रहा हो, फातिमा जहरा के दिल से तो बड़ा नहीं होगा, उनकी निगाह में फदक की क्या हकीकत हो सकती है। देखिए कोई मामूली बात नहीं है, जनाब फातिमा जहरा के लिए फदक की कोई हकीकत नहीं थी। हदीस बहुत मुस्तनद हदीस है मासूम आलम के सिलसिले में, जब रसूलुल्लाह ने पूछा अहद के मौके के ऊपर पैगंबर शहजादी से पूछा, तुम्हारा निकाह अली से 400 दिरहम में कर दूं जो है तुम्हारा महर, तो शहजादी तैयार नहीं हुई बाबा से, नहीं तो अल्लाह ने जिब्राइल को भेजा, वो हदीस है शायद बिहारुल अनवार में हदीस मौजूद है, अल्लाह ने कहा कि हमने जन्नत और उसके अलावा जो कुछ है सब फातिमा का महर करार दे दिया। जनाब फातिमा इस पर भी तैयार नहीं हुई। अब अजीब बात है, कोई कुफो नहीं है आपका अली के सिवा और महर के ऊपर जनाबे, तो जिब्राइल आए और कहा कि क्या चाहती, कहा बाबा आप अपनी उम्मत की बख्शिश के लिए बहुत परेशान होते हैं, तो अल्लाह से कहिए कि मेरे महर में आपकी उम्मत की बख्शिश को करार दे दें। अल्लाह ने कहा कि हमने मंजूर कर लिया, अली की तरफ से हमने ये महर फातिमा का मंजूर कर लिया है। जिसके पास जन्नत कौसर तमाम चीज़ें इख्तियार बख्शिश है, जिस वक्त मासूम आलम खड़ी होंगी, माशाल्लाह आप लोगों ने अभी भी नमाज पढ़ी है, ऐसी नमाज पढ़ी है कि अल्लाह कबूल कर ले, मैंने तो नहीं पढ़ी कि कबूल हो जाए, खुम्स दिया है आप माशाल्लाह सब लोग खुम्स अदा करते हैं, ये भावनगर है और यहाँ लोग बड़ी पाबंदी से खुम्स निकालते हैं मैं जानता हूँ और बहुत देते हैं, मगर जिस नीयत से निकलना चाहिए वैसा निकल पाता है, नहीं हो पाता। तो हमें उम्मीद अपने अमल पर नहीं है, हमें फातिमा जहरा की शिफात और सिफारिश पर की उम्मीद है। हम अपने लिए ये कह सकते हैं कि बीबी जैसी आपकी मोहब्बत और मवद्दत होनी चाहिए वो तो हम नहीं जानते कि हम कर पाए कि नहीं, मगर आपके दुश्मनों के लिए इतना सा सॉफ्ट कॉर्नर हम नहीं रखते, जो आपका दुश्मन है वो हमारा पक्का दुश्मन है, हम उससे पक्की दुश्मनी करते हैं, आपके दोस्त को अपना दोस्त समझते हैं, आपके दुश्मन को अपना दुश्मन मानते हैं, आपकी शफाअत पर और सिफारिश पर उम्मीद है हमको। तो फदक कितना भी बड़ा बाग सही, मैं आपसे कहना चाहता हूँ मासूम आलम के ताकत से ज़्यादा नहीं था, और जिसकी माँ खदीजा यानी मलिकतुल अरब थी, अरब की क्वीन, इतना उनके पास माल था और वो सब, कभी उन्होंने ख्याल में भी उनके नहीं आया कि मेरी माँ की इतनी दौलत मुसलमानों के ऊपर खर्च हो गई, गरीबों पर खर्च हो गई। तो उनका फदक का मुतालिबा सिर्फ इसलिए था कि सारी दुनिया ये जान ले कि जिस गवर्नमेंट से वो अपना मुतालिबा कर रही हैं, जिस हुकूमत से वो नाराज़ हैं, उस हुकूमत को वो इमाम तो नहीं मान रही हैं। अब आपके पास फैसला है, सब कोई भी आदमी बैठ जाए, मेरे एक दोस्त थे हांगकांग में, वो पुलिस में थे, रिटायर्ड थे पाकिस्तान से, अब्दुल रहमान साहब, पहले दूसरे मसलक में थे, तो वो कहते थे मैं इस्लामिक हिस्ट्री पढ़ता था जब ग्रेजुएशन कर रहा था पंजाब यूनिवर्सिटी से, तो कह रहे थे कि मैं जब इस्लामिक हिस्ट्री पढ़ता था तो मुझे बस इसी बात में जनाब फातिमा जहरा सलामुल्लाह अलैहा के सवाल और आपकी रंजीदगी और आपके गम ने इधर से उधर मोड़ दिया।
मैं नहीं टिक सका। तो मैं भी आपसे कहता हूँ, आप सवाल कर लीजिए, जो आदमी भी कह रहा हो मैं उससे पूछ रहा हूँ, तुम बता दो भाई, दो ही तुम्हारे पास ऑप्शन है, जिसने जिसको अपने इमाम ज़माना की मारिफत ना हो वो जाहिलियत की मौत मरता है। अब मारिफत नहीं, वो कह रहा है, वो ज़ात कह रही है उससे कि तुमने रसूल की हदीस सुनी है कि जिसने फातिमा को नाराज़ किया उसने मुझे नाराज़ किया, और जिसने मुझे नाराज़ किया उसने खुदा को नाराज़ किया। कहाँ? बिल्कुल सुनी है। कहा फिर तुम दोनों गवाह रहो कि मैं तुम दोनों से नाराज़ हूँ, और नाराज़ रुख्सत होके जा रही हूँ। तो इमाम मानने का तो कोई सवाल ही नहीं है। तो अब फिर या तो आप में इतनी ताकत हो कि जनाब फातिमा के सिलसिले में वही बात कह सकें हदीस में जो मैं नहीं दोहराऊँगा, और पिज्जा ये मान लीजिए कि जिसको आप समझ रहे हैं कि इमाम है वो इमाम नहीं है, और यही काम मासूमा आलम का था कि वो इस्टेब्लिश कर दें अली की इमामत को। उन्होंने किसको इमाम माना? उन्होंने अली इब्ने अबी तालिब को इमाम माना। तो इसका मतलब है जो रसूल गदीर में कर गए थे वो मासूमा आलम ने यहाँ कर दिया। इसीलिए कुदरत कह रही है शायद कि लौला फातिमा तो लमा खलक्तुकुमा, अगर फातिमा ना होती तो न तुम्हें खल करता न इन्हें, क्योंकि अली की इमामत को कोई इस्टेब्लिश करने वाला मौजूद ही न होता। ये फातिमा की ज़ात थी जिसने अली की इमामत को इस्टेब्लिश कर दिया। लेकिन अरबाब करम, बस अब दामन वक्त में गुंजाइश नहीं है, बस आपकी ज़हमत तमाम करते हुए कहना चाहता हूँ उसके लिए आपको कितनी तकलीफ़ें उठानी पड़ी। अब इंशाल्लाह फिर किसी दिन सब सारी बातें आएँगी, वो आएगी भाई। अब एक आदमी जिसका स्टेटस और स्टैंडर्ड ये हो, वो तो मैंने अभी आपसे बयान किया उसका स्टेटस क्या है। उसका स्टेटस ये है कि जिब्राइल ने कहा है हज़रत आदम से, जब नूर आपका देखा जनाब फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा का नूर उन्होंने देखा जनाब आदम अलैहिस्सलाम ने बहिश्त में, जी कौन है? कहा ये फातिमा है। उसे सर पर इनके ताज कैसा है? कहा ये इनके बाबा रसूलुल्लाह का नूर है। कहा गले में ये गुलूबंद कैसा है जो चमक रहा है? कहा ये इनके शौहर का नूर है। कहा ये इनके कानों में जो रिंग्स ऐसे हैं बुंदे हैं ये क्या हैं? कहा ये इनके फर्जंदों का नूर है, हसन और हुसैन का। यानी वहाँ पर भी तारुफ जनाब फातिमा के ज़रिए से हो रहा है। महर के मुकाम पर अल्लाह ताला इतने अख्तियार देता चला जाए और इतनी इस मंजिल पर लाए। तो ये बताइए कि ऐसी ज़ात हो, अल्लाह के रसूल कई महीने कोई काम बिला वजह तो करते नहीं माज़ अल्लाह, वो अल्लाह के हुक्म से करते हैं, कई महीने खाने सैयदा पर आ करके सलाम करते रहे, अस्सलाम अलैका या अहले बैत नबुव्वा, ए नबुवत के अहले बैत आप पर सलाम, अस्सलाम अलैका या मादन रिसाला, ऐ रिसालत के खजाने, अपने घर में नहीं जाके सलाम किया, सलाम करते रहे फातिमा ज़हरा के दरवाजे पर आ करके सलाम करते रहे छः महीने। क्या इस दरवाजे पर आग इकट्ठा होनी चाहिए हैं? आग इकट्ठा कर दी जाए इसी दरवाजे पर? क्या ऐसा होना चाहिए कि इस दरवाजे के ऊपर लकड़ी जमा की जाए और कहा जाए? अच्छा, दो चार लोग नहीं, एक भीड़ लगी हुई है और एक हंगामा मचा हुआ है, और शहजादी ने अपने कदम बाहर, हिफाजत कर रही है इमामत की। जिस वक्त वो दरवाज़ा गिरा है, आग लगाई गई है, अली सामने नहीं थे तो दाखिल होकर के लोगों ने अमीरुल मोमिनीन के गले के अंदर फंदा डाला और लेके गए, मगर उस वक्त जनाब फातिमा सामने खड़ी थी, मुहाफिज़ इमाम बनी हुई, मुहाफिज़ इमामत बनी हुई खड़ी थी। और उसका आप सुनते रहते हैं कि जनाब मोहसिन जो आपके शिकम में थे उनकी शहादत हो गई। अच्छा, अब मैं आपसे पूछता हूँ, बस आपकी ज़हमत तमाम करते हुए दो तीन मिनट के अंदर पूछ रहा हूँ, क्या हुआ? अमीरुल मोमिनीन की गवाही है मेरे पास, जिस वक्त गुस्ल देने लगे फरमाया था मेरे कपड़े उतारिए गए नहीं जो मैंने पहने हैं, इसी पर से गुस्ल दीजिएगा आप और कफन पहना दीजिए, औरत मरे तो उसको औरतें गुस्ल दें, मगर मासूमा ने अपने लिए नहीं फरमाया, अमीरुल मोमिनीन से कहा आप गुस्ल दें, और अमीरुल मोमिनीन ने गुस्ल दिया। और जिस वक्त इस मंजिल पर पहुंचे जहां पर चीखे मार मार के रोए, चीखने लगे, बाहर से आपका के खास असाब चंद ही तो थे, ज्यादा लोग तो नहीं थे, कोई बोला मौला आप पहाड़ हैं सब्र के, आप पहाड़ हैं, क्या हुआ? कहा अरे मैं गुस्ल देते पहुंचा तो मुझे लगा कि कई पसलियां फातिमा की टूटी हुई,
कई फसलियां टूटी। अरे मुझसे भी फातिमा जहरा ने इस मुसीबत का तस्करा नहीं किया। अमेरिका में मेरा ख्याल है मौलाना अली रजा साहब बहुत मशहूर शख्सियत हैं, जो मैं जिसे पढ़ते थे पाकिस्तान की, वो शायद मैंने सुनी है यूट्यूब पर मौजूद भी, बस इसी पर बात खत्म करते हुए फरमाते थे वो कि मैंने यही पढ़ा जैसे मैंने आपके सामने पढ़ा, आप रोने लगे, आप गिरिया तहरी हो गया, आपसे बिल्कुल सही है। लेकिन वो कहते थे कि कोई एक साहब थे, मजलिस खत्म हो गई, वो बैठे रो रहे थे, क्या 10 मिनट 15 मिनट हो गया, मैं बात कर रहा था, मुसाफिया कर रहा था, लोगों ने देखा वो बैठे हुए रो रहे। मैं उनके पास गया, मैंने उनको तसलियत दी कि आप सब्र कीजिए, वाकईतन ये बहुत बड़ी मुसीबत थी। और आपने कहा नहीं मौलाना, मैं इसलिए नहीं रो रहा हूँ, मैं हड्डियों का डॉक्टर हूँ और मैं आपको बता रहा हूँ, अगर हल्का सा क्रैक हो जाए पसली के अंदर तो आदमी खड़ा नहीं हो सकता। पसली की चोट, शहजादी की पसलियां टूटी हुई थी, कई पसलियों के टूटे होने के बावजूद कैसे वो खड़ी होती थी, कैसे गिरिया करने के लिए जन्नतुल बकी जाती थी, कैसे शहजादों के लिए रोटियां तैयार करती थी। मैं ये सोच सोच कर रो रहा हूँ। हमारी सजाए मुख्तसर को कबूल फरमा और हमें फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा में शुमार फरमा, हमारे माँ बाप को उनके दोस्तों में शुमार फरमा, हमें उनकी सिफारिश और शफात नसीब फरमा। परवरदिगारा जो बीमार है उन्हें शफाए कामिला वाजिल अता फरमा दे, जो बेरोज़गार है उन्हें रोज़गार मरहमत फरमा, जो साहिबान रोज़गार हैं उनके रिज़्क हलाल में बरकत अता फरमा। परवरदिगारा जहाँ जहाँ भी मौला के चाहने वाले मौजूद हैं उनकी जान व माल व इज़्ज़त व आबरू की हिफाजत फरमा। पालने वाले तुझसे हम दुआ करते हैं कि हमारे इमाम ज़माना के ज़हूर में ताजीर फरमा दे और हमें इस काबिल बना दे कि हम उनके आबानों और साहबों अंसार में शुमार किए जाएँ।